Requesting passengers to kindly remain seated till vehicle comes to complete halt. कृपया ध्यान दें, हम दुबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पहुंच गए हैं। यहाँ इस समय शाम के 5 बजे हैं। वहाँ का तापमान 27 डिग्री सेल्सियस है। सीट पर आने की संख्या तक कृपया अपनी सीट पर ही बैठे। सीट के ऊपर बने सामान का